अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज हम भरे हुए करेले बनाने लगे हैं। इसकी रेसिपी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। 1 किलो करेले लिए जिसको हमने छील लिया है, आधा चम्मच हल्दी और 1 चम्मच नमक। अब करेलों को एक बाउल में हम डाल देते हैं। हल्दी और नमक को मिक्स करके लगा देते हैं, और हल्दी और नमक हम इसलिए मिक्स करके लगा रहे हैं ताकि करेलों का कड़वापन ख़त्म हो जाए। हल्दी और नमक को लगा के 1 घंटे के लिए धूप में रख दें, और चाहे छाँव में रख दें, इसलिए कि इसके कड़वाहट ख़त्म हो जाए। आधा किलो कीमा, आधा चम्मच हल्दी, आधा चम्मच गरम मसाला, 2 सब्ज़ मिर्च और चंद लहसुन के जवे, आधा चम्मच अचूरी मिर्च, आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच नमक, 1 प्याज बारीक बारीक काट लिया है, 1 चम्मच अनारदाना, आधा चम्मच सुरख मिर्च और 1 टमाटर जिसको बारीक बारीक काट लिया है। आधा किलो कीमा कढ़ाई में डाल दें। एक बड़ा प्याज बारीक बारीक काट कर डाल दें। आधा चम्मच सुरख मिर्च डाल दें। 1 टमाटर डाल दें। आधा चम्मच चचुरी मिर्च डाल दें। चंद जवे लहसुन की और 2 सब्ज़ कटी हुई मिर्चें डाल दें। आधा चम्मच गरम मसाला डाल दें। आधा चम्मच हल्दी डाल दें। 1 चम्मच नमक डाल दें। आधा चम्मच खुश्क धनिया डाल दें। तकरीबन 1 गिलास पानी डाल दें। और अब इन सब चीज़ों को मिक्स करके मीडियम फ्लेम पर पकने के लिए रख दें, ढक्कन देकर। 1 घंटे नमक और हल्दी लगाने के बाद देखें करेलों ने पानी छोड़ दिया है। मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखें कितना पानी छोड़ दिया है करेलों ने। अब हम इन करेलों को वॉश कर लेते हैं अच्छी तरह। अब हमने करेलों को वॉश कर लिया अच्छी तरह से। अब हम करेलों का पानी निचोड़ लेते हैं। आधा घंटा हो गया कीमे को पकते हुए। देखें अब ये हमारा कीमा गल चुका है। अब हमारा कीमा गल चुका है। इसमें 2 चम्मच ऑयल, बल्कि 2 चम्मच से थोड़ा ऑयल डाल लें और इसकी अच्छी तरह भुनाई कर लें।
हमारे कीमे की बुनाई हो चुकी है। ऑयल हमने इसलिए इसमें नहीं ज़्यादा डाला क्योंकि करेलों में आएगा। अब हम इसको ठंडा होने के लिए किसी और बर्तन में डिश आउट कर लेते हैं। हमारा कीमा ठंडा हो चुका है। अब हम इसमें अनारदाना डाल देंगे। अब हम अपने इस बाउल को साइड पर करते हैं और अपने करेले ले आते हैं। करेलों में अब हम कीमा भर लेते हैं। एक एक करके हम अपने सारे केलों में कीमा भर लेंगे। देखिए अब हमारे सारे केले भरेंगे। अब हम इसको धागे के साथ लपेट लेंगे ताकि ये अंदर जाके ओपन ना हो जाए। कढ़ाई में घी डालकर करेले रख दें। एक एक करके हम सारे अपने करेले डाल देंगे और अब हम इसको अपने लो फ्लेम पर इसको हम करेलों को फ्राई करेंगे। जैसे ही एक साइड से करेले फ्राई हो जाएं, इसकी साइड तब्दील कर लें। अब हमारे केले सारी तरफ से गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं। अब हम इसको डिश आउट कर लेते हैं। प्याज़ों को बारीक बारीक काट लिया है। आधा चम्मच हल्दी, आधा चम्मच नमक, 4 सब्ज़ मिर्च, आधा चम्मच सुरख मिर्च,
4 टमाटर बारीक बारीक काट लें, आधा चम्मच धनिया पाउडर और थोड़ा सब्ज़ धनिया। जिस घी में हमने करेले तले थे, अब हम उसमें 3 प्याज डालकर प्याज़ों को फ्राई करेंगे। जब प्याज थोड़े से ब्राउन हो जाएं, अपना कलर चेंज कर लें तो उसमें आधा चम्मच हल्दी डाल दें, आधा चम्मच धनिया पाउडर डाल दें, आधा चम्मच नमक डाल दें, आधा चम्मच सुरख मिर्च डाल दें और इनको भून लें। जैसे ही मिर्च भूनी जाए, इसमें 4 टमाटर डाल दें। दो मिनट टमाटरों को भूनने के बाद अब हम इसमें अपने फ्राई किए हुए करेले डाल देते हैं। करेले डालने के बाद 4 सब्ज़ मिर्चें डाल दें और थोड़ा सा सब्ज़ धनिया डाल दें। और आप इसके ऊपर ढक्कन देकर 5 मिनट दम के लिए रख दें लो फ्लेम पर। 5 मिनट दम के बाद देखें हमारे करेले तैयार हो चुके हैं। कितना अच्छा सा इसका कलर आया और कितनी प्यारी सी खुशबुएं आ रही हैं। और अब हम इसको करेलों को डिश आउट कर लेते हैं। प्लीज़ लाइक, कमेंट, शेयर, सब्सक्राइब और बेल आइकॉन को दबाना ना भूलें। अल्लाह।